वेलकम टू माय चैनल डिजिटल डायरी। आज हम करेंगे हॉरिबल हिकअप्स का सेकेंड पार्ट। हॉरिबल हिकअप्स जो हम लोग कर रहे थे, ये 6 चैप्टर क्लास 4 के इंग्लिश रीडर बुक से। ये 6 चैप्टर जो है हमारा, इसका हम लोग आधा पढ़ चुके थे, जिसमें हम लोग क्या हमें देखने को मिला था कि रायना बोल के एक छोटी सी चूहिया है, जिसका एक छोटा सा भाई था हैरी। दोनों में बहुत अच्छी बॉन्डिंग थी और रायना को लगता था उसका भाई हैरी जो है वो बहुत ही उसके लिए परफेक्ट था, क्योंकि दोनों सब एक साथ काम करते थे। सारे जो काम हैं वो दोनों एक साथ करते थे। चाय पीना, पिकनिक मनाना, पेड़ पे चढ़ना, सब कुछ एक साथ करते थे। लेकिन सिर्फ एक चीज़, उसका भाई का एक चीज़ जो है वो रायना को पसंद नहीं आता था, वो है उसकी चापलूसी करना। क्योंकि हर टाइम क्या होता था कि हैरी जो है वो रायना के पीछे चापलूसी करता रहता था, कहाँ रायना जा रही है, क्या कर रही है, ये वो वगैरह वगैरह। तो ये सिर्फ एक बात हैरी का रायना को पसंद नहीं आता था। तो एक दिन क्या हुआ, एक दिन हैरी ने रायना सुबह उठ के जूस पी रही थी टेबल पे बैठ के, तो हैरी इतना ज़ोर से पीछे से आके उसको चौंका देता है कि उसका जो जूस है जो रायना पी रही थी वो नीचे टेबल पे गिर जाता है और रायना को ज़बरदस्त हिकअप्स आने लगता है, हिचकी आने लगता है। और उस हिचकी से उसको किसी तरह से आराम नहीं मिलता है। वो उसकी फ्रेंड के पास जाते हैं, फ्रेंड्स भी बहुत सारे सुझाव उसको देते हैं, लेकिन किसी तरह से उसको आराम नहीं मिलता है। तो अभी इस परिस्थिति के बाद क्या हो रहा है वो हम देखेंगे। देखो, "Oh no," she said as she began to walk home. "Perhaps I will have hiccups for the rest of my life." यानी कि वो जब सारे जो नुस्खे हैं जो उसके फ्रेंड्स ने बताया था, तो सारे उसने ट्राई कर लिए, लेकिन किसी तरह से उसको आराम नहीं मिल रहा था। तब उसको लग रहा था कि वो शायद, परहैप्स यानी कि शायद, ये जो हिकअप्स है ये मेरी जो बाकी की ज़िंदगी है वो मेरे साथ ही जुड़े रहेंगे, इससे मुझे छुटकारा तो नहीं मिलने वाला है। देखो, आई विल बी नोन एज द हिकअप माउस। मुझे सब लोग हिकअप माउस कह के पुकारेंगे। मे बी आई विल नेवर बी एबल टू गो इन टू द लाइब्रेरी अगेन, एज द लाइब्रेरियन विल श्योरली टेल मी आई एम टू नॉइजी टू बी देयर। यानी कि मैं जब लाइब्रेरी में जाऊंगी तो शायद लाइब्रेरियन जो होंगे तो वो मुझे बोलेंगे, नहीं आप तुम यहाँ से जाओ, क्योंकि तुम बहुत यहाँ पे नॉइज़ क्रिएट करती हो। क्योंकि लाइब्रेरी में आप लोगों को पता है कि लाइब्रेरी में जब जाते हैं पढ़ने के लिए तो वहाँ पे क्या करना होता है, एक चीज़ बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करना होता है, वो है आपको बिल्कुल भी साइलेंस वहाँ पे रहना होता है। सिर्फ आप चुपचाप पढ़ सकते हो, वहाँ पे कोई भी आवाज़ नहीं कर सकता है। लेकिन ये जो रायना की हिकअप्स है वो वहाँ पे बहुत ही डिस्टर्ब क्रिएट करेगा, तो शायद लाइब्रेरियन जो है वो उसको वहाँ पे घुसने नहीं देंगे। ये डर उसको खाया जा रहा था। ओके, इसके बाद देखो, आई एम टू नॉइजी टू बी देयर एंड आई कैन फॉरगेट अबाउट एवर प्लेइंग हाइड एंड सीक बिकॉज एवरी वन विल फाइंड मी। और इसके साथ साथ और भी क्या हो सकता है कि मुझे जो हाइड एंड सीक खेल है, यानी कि लुका छुपी का जो खेल है, उसको भी शायद भूलना पड़ेगा। क्योंकि लुका छुपी के खेल में क्या होता है, वहाँ पे भी साइलेंस चाहिए। अब जब छुप रहे हो तो आपको बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करना है, तब तो वो आप पकड़ में आ जाओगे। लेकिन उसकी हिकअप्स जो है वो उसको डिस्टर्ब करेगा और इसके कारण वो पकड़ में आ जाएगी, तो मुझे शायद हाइडिंग सीक खेलना भी भूलना पड़ेगा। ये सब चीज़ उसको बहुत ही सता रहा था, बहुत ही उसको डरा रहा था। By now she was so busy feeling miserable that she hardly noticed where she was going. और ये सारी चीज़ सोच सोच के वो इतनी दुखी हो रही थी। फीलिंग मिजरेबल मतलब बहुत दुखी हो जाना, ठीक है, बहुत ही उसको वेरी अनहैप्पी फील होना। तो वो बहुत ही अनहैप्पी फील कर रही थी, बहुत दुखी फील कर रही थी, इसलिए उसको पता भी नहीं लग रहा था, वो ध्यान भी नहीं दे पा रही थी वो जा कहाँ रही है। Just then, Harry jumped out of the berry bushes beside the path holding a large juicy berry.
तो तभी जब वो ऐसे घर की तरफ जा रही थी, लेकिन उसको होश नहीं था, उसको पता नहीं लग रहा था कि वो कहाँ जा रही है, तभी अचानक अचानक फिर से हैरी जो है वो एक बेरी बुश के पीछे से जंप करके वो रायना की रास्ते में आ जाता है, और उसके हाथ में क्या था, एक लार्ज जूसी बेरी। ठीक है, फिर वो देखो क्या बोलता है, रायना लुक व्हाट आई फाउंड, ही एक्सक्लेम्ड, यानी कि वो चिल्ला के बोलता है, बहुत ही एक्साइटेड था, वो चिल्ला के बोलता है, क्या बोलता है, अरे रायना देखो मुझे क्या मिला है। उसकी जो ये चापलूसी करने की आदत थी, इसके कारण क्या हो रहा था, सुबह से रायना जहाँ जहाँ जा रही थी वो हैरी भी उसके पीछे पीछे आ रहा था, इसीलिए वो वहाँ पे एक बेरी बुश था, बेरी की झाड़ थे, तो उसके पीछे वो छुपा हुआ था, तो वो वहाँ से जंप करके रायना के सामने आ गई। बट रायना वॉज टायर्ड ऑफ बींग सरप्राइज्ड बाय हर लिटिल ब्रदर, यानी कि रायना जो थी, उसकी जो ब्रदर हैरी की जो आदत है उसको चौंकाने का, तो सरप्राइज करने का, तो उसमें उस चीज़ों से वो बहुत ही ऊब चुकी थी, वो टायर्ड हो चुकी थी, उसको और अच्छा नहीं लग रहा था। तो इसलिए उसने देखो क्या हो रहा है उसके बाद, शी हैड इनफ, यानी कि उसको लग रहा था बहुत हो गया, तो इसलिए वो गुस्से के मारे वो देखो भाई को क्या बोलने की कोशिश कर रही थी, हैरी हाउ मेनी टाइम्स हैव आई टोल्ड यू नॉट टू, शी स्टार्टेड टू से, यानी कि वो ऐसे गुस्से में बोलना शुरू करती है कि हैरी तुम्हें मैं कितनी बार बोल चुकी हूँ कि, बोल के वो रुक जाती है, क्यों, देन शी स्टॉप्ड एंड ए ह्यूज स्माइल स्प्रेड अक्रॉस हर फेस, यानी कि यहाँ तक बोल के वो रुक जाती है, क्यों रुक जाती है, कि उसको कुछ फील हो रहा था, इसीलिए उसके मुंह में एक बड़ा सा स्माइल आ गया था। उसको क्या फील हो रहा था, शी रियलाइज्ड, वो रियलाइज कर रही थी, वो फील कर रही थी, उसको समझ में आ रहा था दैट हर हिकअप्स वेर गॉन, यानी कि वो जो देखो ऐसे बोलती गई ना, हैरी हाउ मेनी टाइम्स हैव आई टोल्ड यू नॉट टू, ऐसे बोल रही थी, वो एक बार भी हिचकी नहीं ली थी, तो उसको ये पता लग गया, अरे भाई मुझे तो एक बार भी हिकअप्स नहीं आया, मैं इतने सारे वर्ड्स बोल गई, मुझे तो एक बार भी हिकअप्स नहीं आया। तो ये रियलाइज करके उसको उसकी मुंह में बहुत बड़ा सा एक स्माइल आ गया था, उसको ये पता लग गया था कि उसका हिकअप्स जो है वो चला गया है। हैरी हैड सरप्राइज्ड हर सो मच दैट द हिकअप्स हैड डिसअपियर्ड, यानी कि हैरी वो जो बुश से जंप करके उसके सामने आ गया था, तो उससे वो बहुत सरप्राइज्ड हो गई थी, तो वो सरप्राइज होने के कारण उसका हिकअप्स चला गया था। जो सुबह जो प्रॉब्लम ये हैरी का उसको सरप्राइज करने का जो ये था, उसी कारण उसको हिकअप्स शुरू हो गया था, फिर दोबारा हैरी ने वैसे ही उसको सरप्राइज किया, तो उसका हिचकी जो है वो गायब हो गया। ओके, तो तब खुशी के मारे रायना क्या बोल रही है देखो, ओ हैरी शी सेड, एंड देन शी थ्रू हर आर्म्स अराउंड हिम एंड गेव हिम ए जाइगेंटिक हग, यानी कि वो खुशी के मारे अपनी जो हाथ है वो हैरी की तरफ बढ़ाती है और उसको एक जाइगेंटिक हग देती है। हग मतलब झप्पी जिसको हम बोलते हैं, जाइगेंटिक यानी कि बहुत बड़ा सा एक हग देती है उसको, और क्या बोलती है देखो, थैंक यू क्योर्ड मी ऑफ दोज हॉरिबल हिकअप्स, यानी कि तुम्हें बहुत बहुत शुक्रिया मुझे ये हॉरिबल हिकअप से बचाने के लिए, मुझे ये हॉरिबल जो मेरा हिकअप्स हो रहा था उससे मुझे ठीक करने के लिए तुम्हें बहुत बहुत थैंक यू। शी क्राइड, यानी कि क्राइड मतलब ऐसे चिल्ला के बोलना, ठीक है। तो देन शी एंड हैरी वेंट ऑफ टू शेयर दैट डिलीशियस बेरी, और दोनों मिलके वो जो बेरी के झाड़ थे उस तरफ चले गए, मिलजुल के उस बेरी को खाने के लिए, क्योंकि उन लोगों को सब कुछ एक साथ करना ही पसंद था। तो देखा ना, ये जो रायना जो थी वो अपने भाई के कारण कितना परेशान थी, लेकिन वो उसका भाई ही था जो उसको इस परेशानी से मुक्ति भी दिलाया था। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।